आप हमें वरदान दे सकते हो क्या? दशरथ बोले बिल्कुल दूंगा। मांग लीजिए रानी। जवाब दिया बिल्कुल नहीं, ऐसे नहीं मांगूंगी। अगर आप हमें वरदान देना चाहते हो तो पहले अपने बेटा राम की सौगंध खा जाओ तो हम तुम्हें वरदान दे देंगे, उसके बाद वरदान मांगूंगी। बोली है कि चिकनी चुपड़ी पापड़ी कह गई ईशिया बुला को नाम बहकाओ, कर सकते हो तो रघुवंशी सौगंध राम की खा जाओ। मेरे भैया दशरथ से कहते ही कहा है महाराज, अगर आप सच्चे हो तो अगर आप हमें वरदान देना चाहते हो तो अपने बेटा राम की सौगंध खा जाओ कि हम तुम्हें वरदान दे देंगे। दशरथ ने कहा कि कहीं तुम क्या कह रही हो? भला तुम्हें अपने पति के ऊपर इतना भी विश्वास नहीं है और तुम राम की सौगंध खाने के लिए कह रही हो, तुम्हें मेरे ऊपर जरा भी विश्वास नहीं है। रानी आप मांग लीजिए, जो मांगोगी हम तुम्हें वही देंगे। कैकेयी बोली नहीं महाराज, मुझे उसे नहीं लेना है, पहले आप बेटा राम की सौगंध खाइए। उसी समय दशरथ ने कहा है कि कैकेयी तुम्हें मालूम नहीं है और हमारे रघुकुल की रीत चलती आ रही है कि जान जा सकती है मगर वचन नहीं टल सकता है, और आप कह रही हो कि राम की सौगंध खाई जाइए। तो सुनो महारानी, बोले हैं महाराज दशरथ के कैसे रघुकुल सदा चली आई और प्राण जाए पर वचन न जाए, कि नहीं सत्य सम बात की कुंजा और गिर सम हो की कौतिक कुंजा। जान जा सकती है मगर वचन चल नहीं सकता है, और अगर आप राम की सौगंध खाने की कह रही हो तो मैं आपसे कह रहा हूं कि मेरा बेटा राम जो है ना, कि रघुकुल रीति सदा से चली आई और मेरी बात भली तू मान रानी, और चाहे पगु पहाड़ चढ़े और चाहे गूंगा बोले मीठी वाणी, अंधा लखे दिन में तारे और मीन बिना जल के ठहरानी, और कल्पना कहे पुरस रथ की और नहीं बात टले सच मान रानी। महाराज दशरथ का वचन ढूंढा जा नहीं सकता है, मांग लीजिए हमसे। और उसी समय आज कैकेयी वरदान मांगने लगी। महाराज दशरथ ने कहा मैं अपने बेटा राम की सौगंध खा रहा हूँ रानी, आप जो मांगोगी हम तुम्हें वही देंगे, मांगो। तो मांगने लगी है कैकेयी, किस तरह से मांग रही है भैया? कि जानी भरी रही है निचराई वर मांगे फिरा, हाय हाय रे वर मांगे
बोलिए सुनो महाराज। भरत लाल को बुलाई, राज तिलक जो करवाई, मेरी माताओं, पहले वरदान में कैकेयी ने मांगा कि भरत लाल को ननिहाल से बुला करके उनका राज तिलक करवा दीजिए। और दूसरा वरदान सुनो महाराज, दूसरा वरदान क्या मांगा है भैया कैकेयी ने? तापस विशेष उदासी, 14 बरस राम वनवासी, मेरे भैया मैया